हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल। आज हम आपके लिए लेके आए हैं वेबले एंड स्कॉट। वेबले स्कॉट का एयर पिस्टल्स बहुत ज्यादा डिमांडिंग में है आज की डेट में। तो वेबले स्कॉट के एयर पिस्टल, और वो भी छोटे साइज में। यूजुअली इंडिया में वेबले स्कॉट का बड़ा एयर पिस्टल आता था, एयर रिवॉल्वर बड़े साइज में आता था। तो हम आपके लिए बहुत ही स्पेशल लिमिटेड एडिशन मॉडल वेबले स्कॉट एयर रिवॉल्वर छोटे साइज में 2.5 इंच बैरल में लेके आए हैं। आप इसकी लुक्स देखिए, कितनी प्यारी, कितनी बेहतरीन लुक्स है। इसके अंदर सेम जैसे रियल बुलेट्स होती हैं वैसे ही शेल्स आते हैं। ये आप शेल्स देखिए, बिल्कुल पूरे गोल्डन फिनिश में, बहुत ही बेहतरीन। इसमें पेलेट्स और बीबीज दोनों यूज कर सकते हैं। इसकी पावर 3 जूल्स पावर है। इसकी छोटे के बाद भी पावर बहुत अच्छी है, वेट बहुत अच्छा है, डिजाइन बहुत अच्छा है, हर चीज बहुत ही बढ़िया। ओनली एंड ओनली एट अमन एयरगन इंडिया।